गोल्डन मिश्री ब्रीड है हमारे पास, माशाल्लाह एक्टिव और सेहतमंद है। सारी मुर्गियां जो है ना अंडे दे रही हैं। हमने सुबह सुबह इनको फीड भी डाल दी है और इनको हमने इलेक्ट्रोलाइट भी डाला हुआ है ताकि अंडों की पैदावार बरकरार रह सके। मुर्गे और मुर्गियाँ एक्टिव हैं और पूरा साल हो गया है माशाल्लाह, इतने ही बर्ड्स हमारे पास थे और पूरे साल में यानी कि हमने इनकी एक्टिविटी बेहतर रखी है और सारे बर्ड्स यानी कि ना कोई मोर्टेलिटी नहीं किया है। गोल्डन मिश्री ब्रीड है, फुल अंडे दे रहे हैं। कल भी 4 से 5 अंडे थे, मगर अंडों की प्रोडक्शन जो है ना वो कम हुई पड़ी है। तो उसके लिए हमने इनको तंग जगह से यानी खुली जगह पे छोड़ दिया है और साथ में इलेक्ट्रोलाइट वाला पानी चल रहा है। अभी जो है ना इनको फीड जो है ना हम पूरी डाल रहे हैं। इनके भी इनको तकरीबन 11 नाग हैं, इनमें से कल 2 हमने ना ज़िबा कर लेने हैं। आज शाम को ही तकरीबन ज़िबा कर लेना है, कल ईद होगी इंशाल्लाह। तो और हम इनकी बोटियाँ बनाकर खाएँगे। 2 मुर्गे, 1 मुर्गा रह जाएगा सिर्फ वाइट कलर वाला। बकाया जो है ना 2 मुर्गे ज़िबा हो जाएंगे। अच्छे बर्ड्स माशाल्लाह, फुल वैक्सीनें अच्छे हमने इनकी की हुई थी। मगर ये देख लें कि अक्सर लोग जो है ना बड़ी मुर्गियों को वैक्सीन कर देते हैं, बड़ी मुर्गियों को वैक्सीन नहीं करते हैं। सिर्फ वैक्सीनें छोटी उम्र तक होती है, 40 दिन की उम्र तक। इससे के बाद जो है ना बर्ड्स को वैक्सीन नहीं करते हैं। और ख़ास तौर पे बीमार जो मुर्गियां हो जाती हैं ना, तो अक्सर लोग उनको वैक्सीन करना शुरू कर देते हैं। इस तरह वैक्सीन नहीं करनी है आपने। बताने का मकसद ये है कि आप उनमें से ना कोई भी बीमारी है तो उसका हल सलूशन वैसे मेडिसिन से करें, आप वैक्सीन नहीं करेंगे। और सबसे बढ़कर ये है कि मौसम जो है ना साजगार हो गया है। बड़ी मुर्गियां जो है ना, आप कोई भी देसी ले ले, इनके अंडे जो है ना फर्टिलाइज़र लेकर इनके अंडों को देसी कुड़क वाली मुर्गियों के नीचे रखें और अपने फ्लाग यानी कि खुद तैयार भी कर सकते हैं आप। बताने का मकसद यही है कि इनका अंडा जो फर्टिलाइज़र है ना, मुर्गा जिसका साथ होगा, तो वो किसी भी देसी मुर्गी के नीचे आप रखेंगे, उसमें से चूज़े निकल आएंगे। और अब मौसम जो है ना बेहतरीन चल रहा है चूज़े निकालने वाला। अभी जो है ना तकरीबन जिस भी बहन भाई ने निकालने हैं चूज़े वो निकलवा ले, क्योंकि आगे फिर जाकर ज़्यादा जब गर्मी हो जाती है तो फिर भी मसला हो जाता है। अभी तकरीबन मौसम अप्रैल तक जो है ना बहुत ही साजगार है बच्चे निकलवाने वाला। तो उसमें होता ही है कि चूज़े एक तो आसानी से पल जाते हैं, दूसरा सीज़न आने में भी लंबा चौड़ा अरसा दरकार होता है। तो उसमें यानी कि भी फ्री फॉर कॉस्ट में यानी कि भी चूज़ा आपका बड़ा हो जाता है फ्री वाला खाकर। आपको खुराक भी ज़्यादातर कमर्शियल इस्तेमाल नहीं करनी पड़ती है। अगर आप चूज़े देर से निकलवाएंगे तो उसमें फिर दौरानिया सीज़न आने में छोटा होता है। ये है जी हमारी गोल्डन मिश्री ब्रीड है। बड़ी मुर्गियाँ हैं, छोटा चूज़ा सारा ख़त्म हो गया है। शेड हमारा खाली हुआ पड़ा है, सारे का सारा माल हमने फ़रोख्त कर दिया। ले जी कबूतर भी दोबारा हमने कुटे से निकाल दिए। कबूतर भी माशाल्लाह मोटे मोटे हुए पड़े हैं दोनों, और इन्होंने अंडे भी निकाले थे 2। अब ये हमें पता नहीं है कि इसमें से कोई मादी भी है, दोनों मादियाँ हैं या कोई नर भी है, क्योंकि अंडे निकाले थे उन पे बैठी भी है, इनके भी ये बारी बारी दोनों बैठते थे और उसके बाद उसमें से बच्चे भी नहीं निकले, क्योंकि कबूतरों के बारे हमें पता नहीं है। मुर्गियों के बारे में सारा हमारे डिटेल से इनके भी पता है। कबूतर हमारे वैसे ही फार्म के अंदर ऊपर से घुसा है, तो एक बच्चा मेरा यानी कि भी ले आया था मामू अपने से, तो इस तरह यानी कि ना 2 ये हो गए। तो ये गोल्डन मिश्री ब्रीड माशाल्लाह एक्टिव और सेहतमंद।